ये टीवी के रोज के नाटक हो गए, अब ढंग से पिक्चर भी नहीं देख पाऊँ लागत मोला तो। दीदी अते गुस्सा में कहाँ जाते टीवी पकड़ के? खुशी टेक्नोलॉजी जाता हूँ भैया, सुने हुआ टीवी बने बनाती। भैया मोर टीवी देख देवे तो आवाज नहीं आती। आवाज नहीं आता, बैठ में देखा था, चेक कर रहा था। हाँ ठीक है भैया। बन गए का भैया मोर हाँ टीवी? बन गए तो टीवी दीदी, अगर दोनों स्पीकर खराब रही से टीवी बढ़िया बन गए। अच्छा धन्यवाद भैया, मैं बहुत दिन से परेशान रही हूँ। आपो मनाऊ खुशी टेक्नोलॉजी अपन बिगड़े टीवी ला लेके वो भी कम से कम रेट में बनाऊँ।